यहाँ पे मैंने रियलमी का ओरिजिनल केबल बुक केबल रिपेयर किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसके रेट की 2 वायर थी, ठीक है, वो प्लस हो गया। और बाकी ये जो वाइट दिख रहा है रोड की तरह, ये इसकी ग्राउंड वायर है। इसका अब रोड समझने की गलती मत करना, ये ग्राउंड वायर है। और बाकी जो वाइट और ग्रीन साथ में है, ये इसकी डाटा की केबल होगी। बाकी ये सब सोल्डिंग की मदद से जोड़ लीजिए। ये सब केबल मैंने लगा दिया जो मेरे टूट गई थी। अब मैंने इसे वो केबल रिपेयर कर दिया।